इस पोस्ट में मेरा खुद का नाम है और मैंने खुद इसको रिकॉर्ड किया हुआ है, तो इसके ऊपर मोहम्मद का नाम क्यों आ रहा, प्लीज़ बताइए मुझे। प्लीज़ मुझे बताइए। मैंने जोश ऐप के ऊपर अपनी एक खुद की पोस्ट बनाकर और अपनी ही साउंड में डाली हुई है, लेकिन उसके ऊपर मोहम्मद खालिफ का नाम क्यों आ रहा है। गुड मॉर्निंग आप सबको, कैसे हैं आप लोग। तो आज मैं आप लोगों के सामने एक बहुत ही ख़तरनाक बीमारी के बारे में बताने के लिए उपस्थित हुई हूँ। और ये जो बीमारी है ये हाई बीपी, ब्लड शुगर से भी ज़्यादा भयंकर बीमारी है और कैंसर से भी ज़्यादा भयंकर बीमारी है। यानी कि ये है दिमागी बुखार। कि ये जो दिमागी बुखार होता है, इसके बीच में जब भी खांसी होती है या जुकाम होता है तो इसके बीच में खांसी की दवाई खाई जा सकती है, लेकिन जुकाम की दवाई नहीं खानी। अगर जुकाम की दवाई खा ली जाती है तो जितना भी रेशा और बलगम होता है वो हमारे दिमाग में जम जाता है और कंजस्टेड हो जाता है। यानी कि इतनी बुरी तरह से ये हमारे दिमाग में जम जाता है कि हम लोगों को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होने लग जाती है और इसकी वजह से बुखार होना शुरू हो जाता है। तो जब बुखार होता है तो बुखार होने की वजह से जो हमारा शरीर जो है वो थोड़ा कमज़ोरी महसूस करने लग जाता है, लेकिन हमें पता नहीं चलता। तो इसके मामले में आप लोगों को बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए। तो ये जो बीमारी है ये सबसे ज़्यादा भयंकर बीमारी है। तो मैंने पहले ही आप लोगों को बता दिया है कि ये हाई बीपी, ब्लड शुगर और कैंसर से भी भयंकर बीमारी है, क्योंकि हाई बीपी में बीपी का पता चल जाता है देखने से। ब्लड शुगर देखते हैं तो उसमें भी पता चलता है। कैंसर के जो निशान होते हैं वो 6 मंथ पहले पता चल जाते हैं, लेकिन ये जो दिमागी फीवर है इसके हमें एकदम से बिल्कुल भी साइन सिम्टम्स पता नहीं चलते। तो इसलिए आप लोग इस बात के बारे में ध्यान रखें।